अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ खांसी, नज़ला और ज़ुकाम में आराम देने वाली कोल्ड एंड कफ चाय की एक ज़बरदस्त रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। जिन लोगों को खुश्क खांसी होती है, पुरानी खांसी होती है, सर्दियों में ठंड की वजह से खांसी, फ्लू, ज़ुकाम और गला ख़राब हो जाता है, गले में सोजिश हो जाती है, नज़ला और ज़ुकाम की वजह से नाक बंद हो जाती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, इस कहवे को पीने से 100% रिज़ल्ट मिलेगा। और किचन में जो मसाले होते हैं उनसे तैयार करेंगे इस कहवे को। तो चलें इसको बनाना शुरू करते हैं। तो ये हमारा मैजिकल कहवा तैयार है। बहुत ज़बरदस्त रेमेडी है ये। खांसी, फ्लू, ज़ुकाम, गला ख़राब, गले की सोजिश, गले की जलन, फ्लू और ज़ुकाम की सूरत में जो नाक बंद हो जाती है और फिर सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, इस कहवे को पीने से बंद नाक खुलती है। इस कहवे को पीने का जो टाइम है वो रात को सोने से पहले पी लें। सर्दी और ठंड की वजह से जितने भी प्रॉब्लम्स हैं इंशाल्लाह सब ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा इस कहवे को पीने से दिमाग को सुकून मिलेगा, जिस्म को गर्माइश मिलेगी, नींद पुरसुकून आएगी। इस रेमेडी को ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो अपना फीडबैक दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।